ये पाया है ना? ठीक है। ये पेल्विक का, हाँ, ये पेल्विक का जो एरिया है ना इनका, तो इसमें पेन होता था, मोबिलिटी कम थी इनकी, जैसा कि मैं देख रहा हूँ। पेन होता था। अब ये जो है ना नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया था इनका, कभी ये ऐसा क्रॉस हो गया था। अभी 2 दिन का इनका ट्रीटमेंट होने के बाद जो है अभी इसकी मोबिलिटी बढ़ गई, और जो इसका जो पोस्चर था अभी पहले से बेहतर है। तो अभी हम उसको सेट करेंगे पोस्चर को।